हेलो गाइस, हमारे पास ये डिस्कवर आई थी। इसका जो कंप्रेसर है बिल्कुल गायब हो रखा था, तो हमने सोचा एक बार इसको खोल के चेक करते हैं। हमने देखा इसमें ये वार्सल उल्टा लगा हुआ है, जिस कारण इसकी कैम सापट और गरारी दोनों ख़राब हो गई है। ये वार्सल देखिए आप, ये इस तरह से लगना चाहिए मगर ये इस तरह से लगा हुआ था, जिस कारण इसकी कैम सापट, ये देखिए पूरी कैम सापट ख़राब हो गई है। और इसकी गरारी भी हम चेंज करेंगे क्योंकि गरारी भी ख़राब ही हो गई है। तो अगर ये वार्सल सही से लगाया होता तो इसमें इतना नुकसान नहीं होता। इतनी छोटी सी चीज़ के चक्कर में काफ़ी लॉस हो गया